गणेशाय नमः। ओम श्री जगदम्बिकाय नमः। श्रीमद् देवी भागवत स्कंद 8 अध्याय 12 और 13। प्लक्ष, शाल्मली, कुश, क्रौंच, काक और पुष्कर द्वीपों का वर्णन। भगवान नारायण कहते हैं, नारद, यह जम्बू द्वीप जैसा और जितने परिमाण वाला बताया गया है उतने ही परिमाण वाला वहाँ शार समुद्र है, जिससे वह सब ओर से घिर गया है। जिस प्रकार मेरु पर्वत के चारों ओर यह जम्बू द्वीप है, वैसे ही इसके सभी भागों में खारे जल का समुद्र है। शार समुद्र को दूने परिमाण वाले प्लक्ष द्वीप ने घेर रखा है। उपवन से घिरी हुई खाई की भांति यह घिरा है। जम्बू द्वीप में जितना बड़ा जामुन का वृक्ष है, उतना ही बड़ा यहाँ एक पाकड़ का पेड़ है। अतएव इसे प्लक्ष द्वीप कहते हैं। सुवर्णमय अग्नि देवता का ये सुनिश्चित स्थान है। 7 जीभ वाले ये अग्निदेव महाराज प्रियव्रत के पुत्र हैं। इनका नाम इदम जिह्वा है। ये ही प्लक्ष द्वीप में शासन करते हैं। राजा प्रियव्रत ने अपने द्वीप के 7 विभाग करके 7 पुत्रों में बांट दिए और स्वयं आत्मज्ञानी पुरुषों के द्वारा माने योग साधन में लग गए। उसी आत्म योग के प्रभाव से उन्हें भगवत प्राप्ति हो गई। शिव, यवस, भद्र, शांत, क्षेम, अमृत और अभय इन नामों से प्रसिद्ध दर्शनीय ये 7 वर्ष प्लक्ष द्वीप के हैं। इन 7 वर्षों में 7 नदियां और 7 ही पर्वत हैं। अरुणा, नरिमणा, अंगिरसी, सावित्री, सुप्रभातिका, ऋतंभरा और सत्यंभरा इन नामों से नदियां विख्यात हैं। मणिकूट, वज्रकूट, इंद्रसेन, ज्योतिष्मान, सुपर्ण, हिरण्यष्ठीव और मेघमाल ये नाम प्लक्ष द्वीप के पर्वतों के हैं। इन नदियों के केवल जल का दर्शन और स्पर्श करने से वहाँ की प्रजा पवित्र हो जाती है। उसका सारा कल्मश धुल जाता है। इस प्लक्ष द्वीप में हंस, पतंग, ऊर्ध्वायन और सत्यांग नाम वाले 4 वर्ण रहते हैं। उनकी आयु 1000 वर्ष की होती है। देखने में ये बड़े ही विलक्षण प्रतीत होते हैं। वे तीनों वेदों में बताई हुई विधि के अनुसार स्वर्ग के द्वारभूत भगवान सूर्य की उपासना करते हैं। वे कहते हैं, जो सत्य, ऋत, वेद एवं सत्य कर्म के अधिष्ठाता हैं, अमृत एवं मृत्यु अर्थात यम जिनके विग्रह हैं, उन प्राण पुरुष विष्णुमय भगवान सूर्य की हम शरण लेते हैं। नारद, प्लक्ष आदि जो 5 द्वीप हैं, उन सब में जन्म लेने वाले प्राणी परिमित आयु, इंद्रिय, शक्ति, बल, बुद्धि और पराक्रम के साथ उत्पन्न होते हैं। इक्षु रस का समुद्र प्लक्ष द्वीप की अपेक्षा बहुत बड़ा है। अतः प्लक्ष द्वीप से दूने विस्तार वाला शाल्मली द्वीप है। जितना लंबा चौड़ा यह शाल्मली द्वीप है, उतने ही आकार का वहाँ मदिरा का समुद्र है, जिससे यह द्वीप घिर गया है। वहाँ ऐसा बड़ा एक सेंबर का वृक्ष है, जैसे प्लक्ष द्वीप में पाकड़ का था। पक्षीराज महात्मा गरुड़ जी इस द्वीप में विराजते हैं। उस शाल्मली द्वीप का शासन सूत्र राजा यज्ञबाहु के हाथ में है। ये यज्ञबाहु राजा प्रियव्रत के ही पुत्र हैं। उन्होंने ही अपने 7 पुत्रों को ये पृथ्वी बांट रखी है। शाल्मली द्वीप के 7 वर्षों के नाम हैं सुरोचन, सौमनस्य, रमणक, देववर्षक, पारिभद्र, आप्यायन और विज्ञान। उन वर्षों में 7 पर्वत और 7 नदियां भी हैं। पर्वतों के नाम हैं सरस, शतशृंग, वामदेव, कंदक, कुमुद, पुष्पवर्ष और सहस्त्र श्रुति। तथा नदियों के नाम हैं अनुमति, सिन्नीवाली, सरस्वती, कुहू, रजनी, नंदा और राका। उन वर्षों में रहने वाले समस्त पुरुष श्रुद्धर, वीरेधर, वसुंधर और ईशुंधर संज्ञक 4 वर्णों में विभक्त हैं। वेद स्वरूप चंद्रमा को भगवान ईश्वर मानकर वे उनकी उपासना करते हैं। कहते हैं, जो अपनी किरणों से
पितरों के लिए शुक्ल और कृष्ण मार्ग का विभाजन कर रहे हैं तथा संपूर्ण प्रजा जिनका शासन मानती है वे भगवान सोम प्रसन्न हो जाएं। इस प्रकार मदिरा के समुद्र की अपेक्षा स्वयं दुगने विस्तार वाला कुश द्वीप है। ये द्वीप घृत के समुद्र से घिरा दिखता है। वहाँ कुश की एक सघन झाड़ी है, अतः उसे कुश द्वीप कहते हैं। अग्निदेव अपनी सुंदर ज्वाला से काष्ठों को भस्म करते हुए सर्वव्यापी होकर विराजते हैं। ये कुश द्वीप प्रियव्रत कुमार राजा हिरण्यारेता के शासन में है। हिरण्यारेता ने इस द्वीप में 7 वर्ष करके इसे अपने 7 पुत्रों को सौंप दिया है। पुत्रों के नाम हैं वसु, वसुदान, दृढ़रुचि, नाभिगुप्त, स्तुत्यव्रत, विविक्त और भामदेव। उन वर्षों में उनकी सीमा निश्चित करने वाले चक्र, चतुश्रृंग, कपिल, चित्रकूट, देवानीक, ऊर्ध्वरोमा और द्रविड़ नाम वाले 7 पर्वत प्रसिद्ध हैं। नदियां भी 7 हैं। उनके नाम हैं रसकुल्या, मधुकुल्या, मित्रविंदा, श्रुतविंदा, देवगर्भा, घृतच्युता और मंत्र मालिका। कुश द्वीप के समस्त निवासी इन्हीं नदियों का जल पीते हैं। कुशल, कोविद, अभियुक्त और कुल्लक संज्ञक 4 वर्ण वहाँ रहते हैं। वे अग्नि को भगवान श्री हरि का विग्रह मानकर अपने यज्ञादि कर्म कौशल द्वारा उनकी उपासना करते हैं। सब लोग वेद के ज्ञाता एवं श्रेष्ठ देवताओं के समान तेजस्वी होते हैं। अग्नि देव से उनकी प्रार्थना है, जात वेदा कहलाने वाले भगवान अग्निदेव, आप परब्रह्म परमात्मा को स्वयं हवि पहुंचाते हैं। अतः श्री हरि के अंगभूत देवताओं के यजन द्वारा आप उन परम पुरुष परमात्मा का यजन करें। इस प्रकार कुश द्वीप में रहने वाले संपूर्ण प्राणियों के द्वारा अग्नि स्वरूप भगवान श्री हरि की उपासना होती है। नारद जी ने कहा, सर्वार्थदर्शी प्रभो, अब आप शेष द्वीपों के परिमाण बताने की कृपा कीजिए। भगवान नारायण कहते हैं, नारद, कुश द्वीप अत्यंत विस्तृत घृत समुद्र के द्वारा चारों ओर से घिरा हुआ है। इसके बाहर दुगने परिमाण वाला क्रौंच द्वीप है। इस क्रौंच द्वीप को इतने ही विस्तार वाले क्षीर समुद्र ने घेर रखा है। ये वह द्वीप है जहाँ क्रौंच नामक पर्वत है। इस पर्वत के कारण ही इस द्वीप को क्रौंच द्वीप कहते हैं। प्राचीन समय की बात है, स्वामी कार्तिकेय की शक्ति से इसका पेट ही फट गया था। क्षीर समुद्र ने इसे खींचा और वरुण ने रक्षा की पर्याप्त व्यवस्था की, तब यह पुनः कायम हुआ। प्रियव्रत कुमार श्रीमान घृतपृष्ठ इस द्वीप के व्यवस्थापक थे। उन नरेश को अखिल जगत से सम्मान प्राप्त था। उन महाराज ने अपने द्वीप को 7 वर्षों में विभाजित किया और इनके पुत्रों की संख्या भी 7 थी। फिर घृतपृष्ठ की आज्ञा से एक एक पुत्र 1-1 वर्ष का राजा बन गया। इस प्रकार पुत्रों को वर्षों की व्यवस्था में नियुक्त करके उन्होंने स्वयं भगवान श्री हरि की शरण ले ली। आम, मधुरुहु, मेघपृष्ठ, सुधामक, भ्राजिष्ठ, लोहितार्ण और वनस्पति ये पुत्रों के नाम हैं। पर्वत और नदियां भी 7 ही हैं। पर्वतों के नाम हैं शुक्ल, वर्धमान, भोजन, उपबर्हण, नंद, नंदन और सर्वतोभद्र। अभ्या, अमृतोघा, आर्यका, तीर्थवती, वृत्ति, रूपवती, शुक्ला और पवित्रवती इन नामों से नदियां विख्यात हैं। इन नदियों के पवित्र जल को चारों वर्ण के लोग पीते हैं। पुरुष, ऋषभ, द्रविण और देवक इन 4 वर्णों के पुरुष वहाँ रहते हैं। उन पुरुषों के द्वारा जल के स्वामी वरुण देव की उपासना होती है। वे इस प्रकार प्रार्थना करते हैं, भगवान वरुण देव, पुरुषोत्तम श्री हरि की कृपा से आपको असीम शक्ति प्राप्त है। भू, भुवा और स्व इन तीनों लोकों को आप पवित्र करते हैं। संपूर्ण कल्मशों को दूर कर देना आपका स्वभाव ही है। हम अपने शरीर से आपका स्पर्श करते हैं। आप हमें पवित्र करने की कृपा करें। इसे मंत्र मानकर जप भी करते हैं।
फिर भांति भांति के स्तोत्रों के द्वारा स्तुति की जाती है। इसी प्रकार क्षीर समुद्र से आगे शाक द्वीप है। 32 लाख योजन विस्तार वाला यह द्वीप क्षीर समुद्र के चारों ओर विस्तृत है। इसी के बराबर वहाँ मट्ठे का समुद्र है जिसने इसे घेर रखा है। इस विशिष्ट द्वीप में शाक नाम का एक बहुत बड़ा विशाल वृक्ष है। नारद, इस वृक्ष के कारण ही इस क्षेत्र का नाम शाक द्वीप पड़ गया। प्रियव्रत कुमार मेधातिथि इस द्वीप के राजा थे। उन्होंने 7 वर्षों में इस द्वीप का विभाजन कर दिया और अपने 7 पुत्रों को प्रत्येक वर्ष में नियुक्त करके स्वयं योग गति की प्राप्ति के लिए वन में चले गए। राजा मेधातिथि के पुत्रों के नाम हैं पुरोजव, मनोजव, पवमान, धुमानीक, चित्ररेख, बहुरूप और विश्वधृक। इसकी सीमा निश्चित करने वाले 7 पर्वत और 7 ही नदियां हैं। ईशान, उरुश्रृंग, बलभद्र, शतकेशर, सहस्त्र स्त्रोत, देवपाल और महासन, ये 7 पर्वत कहे जाते हैं। 7 नदियों के नाम हैं अनघा, आजुर्दा, उभय स्पृष्टि, अपराजिता, पंचपदी, सहस्त्र श्रुति और निज धृति। उस वर्ष के सभी पुरुष महान प्रतापी होते हैं। इन पुरुषों के 4 वर्ण हैं, सत्यव्रत, क्रतुव्रत, दानव्रत और अनुव्रत। प्राणायाम करके भगवान वासुदेव की ये उपासना करते हैं। ये यो स्तुति करते हैं जो प्राणियों के भीतर विराजमान होकर प्राणादि वृत्तियों से प्राणियों का धारण पोषण करते हैं तथा ये संपूर्ण चराचर जगत जिनके अधीन है वे अंतर्यामी भगवान स्वयं हमारी रक्षा करें। नारद, इसी प्रकार मट्ठे के समुद्र से आगे उससे बहुत लंबा चौड़ा विस्तार वाला पुष्कर द्वीप है। यह द्वीप शाक द्वीप से दूने विस्तार में है। अपने जैसे विस्तार वाले मीठे जल के समुद्र द्वारा ये चारों ओर से घिरा है। इस द्वीप में अत्यंत प्रकाशमान एक कमल है। इसकी प्रभुत पंखुड़ियां ऐसी चमकती हैं मानो आग की लपटें हों। लाखों स्वर्णमय पत्र इस कमल की शोभा बढ़ा रहे हैं। अखिल जगत की सृष्टि करने का विचार उत्पन्न होने पर संसार के एकमात्र शासक श्री हरि ने महाभाग ब्रह्मा के रहने के लिए इसी कमल की स्थापना की है। इस पुष्कर द्वीप में मानसोत्तर नाम का यह एक ही पर्वत है। पूर्व और पश्चिम के वर्षों की सीमा बताना इसका मुख्य उद्देश्य है। यह 10,000 योजन ऊंचा और इतना ही विस्तृत है। इसकी 4 दिशाओं में 4 पुरियां हैं। इन पुरियों में इंद्र आदि लोकपाल रहते हैं। इसके ऊपर से होते हुए सूर्य सुमेरु गिरी की प्रदक्षिणा करते हैं। सूर्य के रथ का चक्का समत्सर का प्रतीक है। देवयान और पितृयान मार्ग से यह आगे बढ़ता है। प्रियव्रत के पुत्र वित्तिहोत्र यहाँ राजा थे। उन्होंने इस अपने द्वीप को 2 भागों में बांट दिया। उनके 2 पुत्र थे। दोनों को कर्मशः 2 वर्षों में रहने की आज्ञा दे दी। पुत्रों के नाम हैं रमण और धातकी। ये 2 राजकुमार दोनों वर्षों में शासन करते हैं। स्वयं वित्तिहोत्र अपने बड़े भाइयों के समान भगवान श्री हरि के परम उपासक बन गए। इस लोक में रहने वाले पुरुष ब्रह्मा को साक्षात परब्रह्म परमेश्वर का स्वरूप मानकर उनकी उपासना करते हैं। सकाम कर्म के द्वारा श्री हरि की आराधना करते हुए वे यों कहते हैं, जो कर्ममय ब्रह्म के साक्षात विग्रह जगत पूजे एक एवं अद्वैत हैं तथा जिनका स्वरूप परम शांत है, उन भगवान ब्रह्मा को हमारा नमस्कार है। अध्याय 12 और 13 संपूर्ण। श्री हरि नारायण भगवान की जय। देव ऋषि नारद की जय। माँ भगवती जगदम्बिका की जय। श्री भगवती देवी अर्पणमस्तु।